गया ज्ञानी साहब? ये वो बंदा ऐसे देख रहा था ना गाड़ी की तरफ, कहता है मैं खुदी के देख ले जा मैनू दूर किते जिथे पानियां दे रंग ने नीले जिथे पत्थर ते आ झल्ला वजदियां ने दुनिया वाले जालिम ने आपां एक दुनिया लब लईए जिथे दूर दूर तक कोई ना होवे बार बार पंछीए खोलो पिंजरा उड़ जावे खोलो पिंजरा उड़ जावे खुल्लम खुल्ला प्यार करन दी गलती आपां कीती है समाज नूं ए गल रास ही ना आई सारे करदे इश्क ने फिका आपां पीता गुड़ नालों मिठा दुनिया है गल जर ही ना कराओ जी एंट्री। हाथ क्या बैरियर लगा हुआ है? मेरा हाथ लगा। फिर तेरा मामा तो नहीं है? तो क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे? ईद मुबारक। खैर मुबारक, खैर मुबारक। नहीं सर, ठीक है। कौन पे गुड़े? पढ़ना आता ना।